ये रिब केज को यहाँ पे काउंट करो, आराम से लूज करो बॉडी को, लूज। एक, ठीक है, इसके नीचे 3, 4, 5, ठीक है। ये 4 फिंगर का गैप है बस, बाकी कुछ भी नहीं है। ये 5 के नीचे ये L5 S1 का जॉइंट है, ठीक है। किसी को कमर पे दर्द जो है यहाँ पे आएगा, किसी को यहाँ पे आएगा, किसी को यहाँ पे आएगा, किसी को रेडिएट यहाँ से होगा, किसी को रेडिएट यहाँ से होगा, ठीक है। ये आपका स्पाइन है, और ठीक इसके बगल में जो ये उभरा हुआ हिस्सा दिख रहा है ना, ये आपका पैरा स्पाइन है, ठीक है। अब इसमें आप रख दीजिए। ठीक है, ये जो हिस्सा देखेंगे स्लाइड ही इधर आएगा, ठीक है। बाकी आपका रिब के जैसे आएंगे, जैसे आपके पूरे रिब के ये है ना, ये जो पॉकेट आ गया ना ऐसे, ये पॉकेट है, ये लास्ट पॉकेट से यहाँ से, ये इधर से, यानी इधर से भी चेक किया तो ये भी बराबर यहाँ तक क्लियर आता है। यहाँ से आप सिंपल से ये जो पॉकेट है ना, यहाँ से आप स्ट्रेट लाइन खींचेंगे ना, हाँ, तो ये L1 आ गया आपका। ओके, पॉकेट से सीधा L1 थोड़ा उसके ऊपर होगा, मतलब ये L1 का नीचे वाला हिस्सा है, लेकिन L1 उधर आ जाएगा। और ये गड्ढे लग रहे हैं S1 वो ऐसा ही, हाँ, ये समझ में आ गया आपको। सबसे पहले खड्डे खड्डे S1 डिंपल पर टेलीग्राम